का प्लान यही है कि यहाँ से आबरा से बरदुबई तक बाय सी छोटी सी शिप्स जाती हैं, तो आज हम बरदुबई जाएंगे उन शिप्स के थ्रू एक्सप्लोर करते हुए मार्केट को। चलते हैं फिर, ठीक है, आ जाओ। अभी इस टाइम पे मैं खड़ा हूँ आबरा स्टेशन पे, बट मुझे ज़्यादा नॉलेज नहीं है। मुझे सर मिले हैं, ये मुझे थोड़ा सा यहाँ के बारे में बता रहे हैं, तो आपके भी काम आएगा। एक बारी चेक करो, सुनो एक बारी बात। जी हाय। हाय, तो सर मुझे आबरा से मैं कहाँ जा सकता हूँ इस वाटर टैक्सी के थ्रू? बेसिकली इस टाइम आप बनियास पे मौजूद हैं, ठीक है। वर्ल्ड बनियास इंडिया। ओके। अब बनियास से यहाँ से वाटर पूल लेके आप अलगोवेबो साइड पे जाएंगे। हाँ जी। फ्रॉम देयर इज वाटर टैक्सी स्टेशन। ठीक है जी। वाटर टैक्सी स्टेशन, वहाँ से 2 बोट जाती हैं, एक शारजा के लिए जाती है, एक मरीना के लिए जाती है। ओके। दैट इज कॉल्ड लॉन्ग टूर्स। ठीक है, लॉन्ग टूर के लॉन्ग लिए। टूर राइट, स्मॉल टूर्स के लिए देहरादून टू बरदुबई के लिए मोस्टली पीपल यूज दिस बोट्स। ठीक है, ये कितने पैसे लेती हैं? ये बोट्स जो है आरटीए की जो है वो 2 दिरहम लेती है, और थोड़ा सा आप ट्रैवल कर लेंगे हाफ एन किलोमीटर, देन 1 दिरहम में आप ट्रैवल कर सकते हैं फ्रॉम डेरा टू बरदुबई। डेरा टू बरदुबई। ओके ओके, बरदुबई जी। अगर आप गुवेवा साइड पे जाएंगे, हाँ जी, तो वहाँ से आप लॉन्ग टूर्स के लिए वाटर टैक्सी स्टेशन है वहाँ पे। फिर ये है कि उनकी जो टाइमिंग है वो आफ्टर 30 मिनट्स, आफ्टर 1 आवर्स के बाद जाती हैं। ओके। बट इट्स लाइक नॉट लाइक दैट कि जैसे यहाँ आफ्टर 1 मिनट्स के बाद, आफ्टर 2 मिनट्स के बाद 24 जा रहा है। अगर हम यहाँ से मरीना जाते हैं या शारजा जाते हैं, तो हमारे टैक्सी पे कितने पैसे लग जाते हैं? यूजुअली 90 to 100 dirham जाते हैं। और अगर हम बाय सी जाते हैं शिप पे, हाँ, इस पे 15 से 20 में। बट आई सजेस्ट कि ये ज़्यादा बेहतर है कि तो आप एज ए टूरिस्ट के लिए, बिकॉज आई वर्क देयर, आई एम वर्किंग हियर, तो उनमें तो डेफिनेटली देयर इज अ लॉट ऑफ वे वी हैव टू यूज इट। सो जो टूरिस्ट है स्पेशली फॉर दोज पीपल, तो आई विल सजेस्ट कि वो आरटीए की। राइट। तो अगर आप टूरिस्ट हो, पैसे थोड़ा सा अगर आप सेव करना चाहते हो, तो आप एक तो इस चीज़ को यूज़ कर सकते हो, साथ में आपकी मनी सेव भी होगी एंड टाइम भी अच्छा स्पेंड होगा, क्योंकि आप एनवायरनमेंट के बीच में हो, पॉल्यूशन से हटकर हो, तो आप वेदर को एंड एनवायरनमेंट को एंजॉय करते हुए जाओगे। राइट सर। बाकी यहाँ पे मेट्रो स्टेशन है, हाँ जी, हाँ जी, वो भी आप उसके थ्रू भी आप जा सकते हैं। ठीक है, ठीक है, ठीक है सर। थैंक यू सर, आपसे मिलकर बहुत अच्छा लगा। इन्फॉर्मेटिव आपने मुझे इन्फॉर्मेशन दी है जो मेरे काम आएंगे। अब चलते हैं अंदर, चल के एक बोट पे राइड लेते हैं। काफ़ी देर से मैं देख रहा था, एक्सप्लोर कर रहा था, बोट आ गई है, खाली है, तो चल के पहले अपनी मनपसंद वाली सीट ले लेते हैं, ठीक है ना? आ जाओ, आ जाओ। उधर वाली जाएगा, ये नहीं जाएगा। भाई साहब मना कर रहे हैं, कह रहे मैं नहीं जाऊंगा, मैं अभी आया हूँ, दूसरी बोट जाएगी, शायद इसकी टर्न नहीं होगी, उसकी टर्न होगी, मुझे पता नहीं है। चलते हैं उस तरफ जहाँ सारे जा रहे हैं, आ जाओ। तो इस टाइम पे मैं बैठा हुआ हूँ डेरा आबरा पे, और जाना है मेरे को बरदुबई आबरा वाली साइड पे। 1 या 2 दिरहम लगेंगे। बोट की वेट कर रहा हूँ, गर्मी बहुत ज़्यादा वाली है, तो सोचा फ्रूट चाट और आइसक्रीम खा लेते हैं। थैंक यू। तो ये आ गई है अपनी फ्रूट चाट विद आइसक्रीम। फर्स्ट टाइम ट्राई कर रहा हूँ, आप भी ट्राई कर सकते हो अगर गर्मी शर्मी लग रही है, कुछ खाने का मन कर रहा हो। लोग बैठे हुए हैं आसपास, तो इस करके ज़्यादा ऊंचा बोल नहीं रहा, बट वीडियो बना रहा हूँ मज़े से, एनवायरनमेंट के मज़े ले रहे हैं, ठीक है। This is what I want now, and yeah I'm waiting for something better. This is what I want now. No, I won't settle for anything else. तो फ्रूट और आइसक्रीम का मिक्सचर खाया ना, ये बहुत ही ज़्यादा वाला टेस्टी था, बहुत ही अमीर था, मज़ा आ गया खा के। मैंने पहले कभी नहीं खाया था इस टाइप से आइसक्रीम्स और फ्रूट को मिक्स करके।
बट मुझे रियलिटी में ना बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा। एक बार आपको मैं इसका मेन्यू चेक करवाता हूँ, इसके मेन्यू में क्या क्या है, चेक करो एक बार आओ। कैसे हो? ठीक है। अभी इन्होंने मेरे को जो फ्रूट सैलेड का मिक्सचर खिलाया था ना, वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था। आपका कैफ़े की टाइमिंग क्या है यहाँ पे? तो हम सुबह 8 बजे तक खुला करेगा, तो रात को 2 बजे में बंद करते हैं। रात को 2 बजे बंद 2 करेगा? बजे। 9 बजे? 2 बजे 2 बजे 2 बजे रात को 2 बजे। पहले मुझे लगा 9 बजे कह रहे हैं, बट 2 बजे। तो 2 बजे तक कस्टमर्स आते रहते हैं? आते जाते हैं। तो ये अब्रा है ना, ये हाँ। टूरिस्ट प्लेस है ना, ये टूरिस्ट प्लेस चलता रहता है? तो चलता है ना, अभी अच्छा। भी कभी पूरा टाइम में चलता है, इसलिए तो रात को 2 बजे में बंद करते हैं। अच्छा, पर जो आपने मुझे खिलाया था ना, आइसक्रीम्स खिलाई थी ना, बहुत ही ज़्यादा वाली टेस्टी थी। तो मैं सबको रेकमेंड करूँगा कि आप कभी भी आबरा हो ना, तो आप इनके पास, इनके कैफ़े में ज़रूर आना, एक्सप्लोर करने, आपको अच्छा लगेगा। थैंक यू जी, मिलते हैं। ओपन है, कितना दरम लगेगा? 1 दरम। पानी चेक कर रहे हो, पानी का कलर, पानी कितना साफ़ है। हमारे इंडिया में तो पानी भी नहीं है ऐसा वाला, कभी देखा भी नहीं होगा मैंने इंडिया के अंदर। इंडिया के सारे बीचेस घूमा हूँ, पर ऐसा पानी नहीं है वहाँ पे। बढ़िया हो? ऐसे मुझे बहुत अच्छा लगा इस पे ट्रैवल करके। आप दिन में से कितने तक काट सकते हो? दिन में तकरीबन 11-12, जब सीजन का काम हो तो फिर 14-15 भी हो जाते हैं। हाँ जी। तो नॉर्मल दिन में 11-12 और गर्मी में 7-8। गर्मी में कम हो जाते हैं? बहुत ज़्यादा कम भी हो जाता है, गर्मी टूरिस्ट बहुत कम ज़्यादा, हो जाते हैं? टूरिस्ट भी कम हो जाता है तो आदमी भी कम हो जाता है, फिर कम जाता है। हाँ। तो गर्मी की वजह से अप्रैल में बहुत कम आदमी बैठता है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और सर्दी में तो आदमी लोग इसको लाइक बहुत ज़्यादा करता है। नहीं, मेरे को तो बहुत अच्छा लगा। एक तो मज़ा भी आया, ऊपर से पानी भी बहुत साफ़ है, और आप लेकर भी बहुत अच्छे तरीके से आए हो, कोई परेशानी नहीं हुई, पता ही नहीं लगा कब पहुंच भी गए, टाइम कैसे निकला पता ही नहीं लगा। आपसे मिलकर बहुत अच्छा लगा। आप कहाँ के रहने वाले हो? सियालकोट, पाकिस्तान। सियालकोट, क्या बात है, क्या बात है। मेरे पापा पेशावर के हैं। सही है, चलो ओके बाय। ओके जी, बाय बाय। तो एक्सपीरियंस अमेजिंग था। आई होप कि आपको भी मज़ा आया होगा। सो मिलते हैं फिर ऐसी किसी अच्छी सी वीडियो के अंदर। टिल देन बाय बाय। Looking for something better. Is this what you want?
it's getting to me. It's never ending. You can give anything, so you can go, go, go. Go, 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 yeah. So I can focus, I just need to focus on myself. Yeah, you better go, go, go. Go, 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 go. So I can focus, I just need to focus on myself. This is what I want now, and yeah, I'm waiting for